टॉप 5 अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट एरोप्लेन। फैक्ट नंबर 1, दुर्घटना के समय विमान में पिछले हिस्से में बैठे हुए व्यक्ति को जान जाने का खतरा लगभग 40% तक कम होता है। फैक्ट नंबर 2, विमान की खिड़कियों में एक छोटा सा छेद होता है जो खिड़कियों के बीच के दबाव को नियंत्रित करता है और इसे कोहरे से दूर रखता है। फैक्ट नंबर 3, ज्यादातर कमर्शियल एयरक्राफ्ट की उड़ान भरने की ऊंचाई 28,000 से 38,000 फीट तक होती है। फैक्ट नंबर 4, प्लेन के टेक ऑफ होने के बाद पहले 3 मिनट में और लैंड होने के पहले से 8 मिनट में 80% प्लेन क्रैश होने की दुर्घटनाएं होती है। फैक्ट नंबर 5, फ्लाइट की इंटरनेशनल लैंग्वेज इंग्लिश है, इसलिए कमर्शियल पायलट को और फ्लाइट कंट्रोलर को इंग्लिश आना जरूरी होता है।